हेलो दोस्तों, मैं हूं DRX आशिक इलाही और आप देख रहे हैं ट्रू मेडिकल, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में कंप्लीट जानकारी। आज की वीडियो में हम जानेंगे सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी में कौन सा कफ सिरप यूज़ किया जाता है। इसी के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे एस्कोरिल LS सिरप के बारे में। इसमें आपको 3 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, एम्ब्रोक्सोल, लीवोसाल्बिटामोल और गुआइफेनेसिन। इस सिरप को म्यूकस वाली खांसी हो जाने पर यूज़ किया जाता है। मतलब कि अगर किसी को बलगम वाली खांसी होती है, छाती में बलगम जम गया है, उसमें ये सिरप बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। ये सिरप नोज़ में, लंग्स में, विंड पाइप में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। और ये कुछ एलर्जी सिम्टम्स को भी ठीक करता है, जैसे रनी नोज, स्नीजिंग, ईचिंग, वाटरी आइज, मतलब एलर्जी हो जाती है, छींकें बहुत ज़्यादा आती है, कोल्ड हो जाता है। ऐसे सिम्टम्स को भी एस्कोरिल LS सिरप आराम से ठीक कर देता है। अब हम जानेंगे कोडिस्टार सिरप के बारे में। इसमें भी आपको 3 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, क्लोरफेनार्मिन, मेलेट और कोडीन। इस सिरप को ड्राई कफ हो जाने पर यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को सूखी खांसी होती है तो उसमें यह सिरप बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। और ये भी कुछ एलर्जी सिम्टम्स को भी ठीक करता है, जैसे रनी नोज, स्टफी नोज, थ्रोट इरिटेशन, मतलब गले में खारिश आ जाती है, स्नीजिंग, वाटरी आइज, स्टफनेस। इस तरह की कंडीशन को भी कोडिस्टार सिरप आराम से ठीक कर देता है। अब हम जानेंगे कोडिस्टार DX सिरप के बारे में। इसमें आपको 4 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, क्लोरफेनार्मिन, मेलेट, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान और हाइड्रोब्रोमाइड। इस सिरप को भी ड्राई कफ हो जाने पर यूज़ किया जाता है। कोडिस्टार DX सिरप कोडिस्टार प्लेन वाली से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। DX सिरप का अच्छा रिजल्ट होता है। DX सिरप ब्रेन में कफ की एक्टिविटी को कम करके कफ को ठीक करता है। और ये भी एलर्जी सिम्टम्स को ठीक करता है, लाइक रनी नोज, वाटरी आइज, स्नीजिंग, थ्रोट इरिटेशन। इस तरह की कंडीशन को कोडिस्टार DX सिरप भी ठीक कर देता है। अब हम जानेंगे बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। इसमें आपको 3 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट। इस सिरप को कफ और कोल्ड हो जाने पर यूज़ किया जाता है। मतलब कि अगर किसी पर्सन को खांसी होती है या फिर खांसी के साथ साथ नज़ला भी हो गया है, तो ऐसी कंडीशन में बेनाड्रिल कफ सिरप यूज़ किया जाता है। इसके अलावा किसी पर्सन को छींकें आती है या फिर नाक से पानी बहता है, गले में इरिटेशन होती है, ऐसी कंडीशन को भी बेनाड्रिल कफ सिरप आराम से ठीक कर देता है। अब हम जानेंगे ब्रोजिडेक्स SF सिरप के बारे में। इस सिरप के अंदर आपको 3 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, गुआइफेनेसिन, टर्ब्यूटालिन और ब्रोमहेक्सिन। इस सिरप को म्यूकस वाली कफ हो जाने पर यूज़ किया जाता है। मतलब कि बलगम वाली खांसी को दूर करने के लिए इस सिरप को यूज़ किया जाता है। और ये सिरप विंड पाइप और नोज में बलगम को पतला करता है, जिससे कफ को बाहर निकालना आसान हो जाता है। और ये सिरप भी एलर्जी सिम्टम्स को ठीक करता है, जैसे रनी नोज, स्नीजिंग, ईचिंग, वाटरी आइज। इस तरह की कंडीशन को भी ब्रोजिडेक्स SF सिरप आराम से ठीक कर देता है। अब हम जानेंगे ब्रोजिडेक्स सिरप के बारे में। इस सिरप में भी आपको 4 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, ब्रोमहेक्सिन, गुआइफेनेसिन, मेंथोल और टर्ब्यूटालिन। इस सिरप को म्यूकस वाली कफ हो जाने पर यूज़ किया जाता है। मतलब कि अगर किसी पर्सन को बलगम वाली खांसी होती है, गीली खांसी होती है, उसमें ये सिरप बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। और इसके अलावा ये कुछ गले की इरिटेशन को भी कम करता है। तो दोस्तों, आज हमने जाना बलगम वाली खांसी और सूखी खांसी में यूज़ होने वाले कफ सिरप के बारे में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।